हेलो गुड आफ्टरनून गाइस। तो आज का मौसम जो कुछ इस तरह का है। देखो कितनी प्यारी धूप आज खिली हुई है। बहुत अच्छी धूप है आज लगी हुई। और हमने सारे कपड़े जो हैं धुल के डाल दिए हैं। ये देखो ये देखो गाइस, चारों तरफ का व्यू कितना बढ़िया है। रेड रेड फूल जो वो कितने सुंदर लग रहे हैं देखने में, बहुत ही बढ़िया। हेलो गाइस, तो आप देख सकते हो कि हम जो हैं वो जा रहे हैं मंदिर। और ये मंदिर का रास्ता, ये कुछ इस तरफ का व्यू है। ये देखो गाइस, ये चारों तरफ का व्यू मंदिर के आसपास का। तो पहुंच के गाइस मंदिर में ये देखो गाइस, तो ये भगवान जी गाइस, ये हमारे भगवान हैं। शिव जी का टेम्पल है ये, बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत। ये देखो। और गाइस अब मैं पूजा कर लेते हैं। ठीक है।